एक बड़ी इलायची लो, ज़रा सी उसमें मलट्ठी लो, उसमें दारचीनी लो, और मेरे मोहतरम भाई उसमें 2-4 पत्ते पुदीने के डाल लो, और 5वीं चीज़ उसमें सफ़ेद का गुड़ मिला लो। इसको अच्छी तरह कावा बनाओ और ये कावा पिलाओ। ये खांसी का बेहतरीन इलाज है। इसके अलावा एक कावा बहुत ज़बरदस्त, उसमें अदरक है, लहसुन है, दारचीनी है और पुदीना है। ये पानी में डाल के इसका कावा बनाएं, इसमें सफ़ेद का गुड़ या शहद मिला के ये दें। इसकी बेहतरीन दवाई है। और एक दवाई हमने इसकी बताई थी, अल्हम्दुलिल्लाह कई सौ लोगों ने उसको बनाया। वो क्या है? छुहारे, बादाम, गुड़ और हल्दी। इसको 10 बादाम लो, 10 छुहारे लो, 2 चम्मच गुड़ लो, 1 चम्मच हल्दी लो। इसको 1.5 गिलास पानी में डाल के ग्राइंड कर लो। इसका पानी को ग्राइंड कर लो। जब ये सारी चीज़ें यकजान ग्राइंड हो जाएं, इसको गर्म करके इतना पकाओ कि 1.5 गिलास पानी 1 गिलास रह जाए। इसको ठंडा कर लो। ये 1 चम्मच सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम। ये खुश्क खांसी का बेहतरीन इलाज है।